नो हॉर्मोन्स, नो पेन किलर्स, नो स्टीरॉइड्स, 100% नेचुरल। 1996 से आयुर्वेदा में मान हुए आयुर्वेदा योगाश्रम। देश विदेश के हजारों लोगों ने लाभ उठाया है, आप भी उठाएं। डॉक्टर नवीन आर्या और डॉक्टर अंजू आर्या से। नमस्ते दोस्तों, डॉक्टर नवीन आर्य आयुर्वेद योगाश्रम से। आप सब लोग कोरोना के पैनिक से अपने आप को पूरे तरीके से फ्री नहीं कर पा रहे हैं। रोज ढेरों व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे और अन्य सोशल मीडिया पे तरह तरह के समाचार हमें दिन प्रतिदिन परेशान कर रहे हैं। हम पैनिक हो रहे हैं सैनिटाइजर के लिए, हम पैनिक हो रहे हैं मास्क के लिए। लेकिन सबसे पहले हमें ये जानना है कि क्या जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं या उनमें से कुछ भी लक्षण अगर हमारे आ रहे हैं, क्या वो कोरोना है कि नहीं। अब हमारे पास रोज क्लिनिक में सैकड़ों पेशेंट्स आ रहे हैं, जिनमें से किसी पेशेंट को सिंपल खांसी है और वो बलगम के साथ आ रही है। दिस इज जस्ट ए बैक्टीरियल इन्फेक्शन। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकती है। और कुछ पेशेंट्स ऐसे भी हैं जिनको खांसी है और उसके साथ रनिंग नोज भी है, उसके साथ उनको सीजन बदलने के साथ हर साल ही होता है, तो ये एलर्जी खांसी है। एलर्जी कफ का मतलब होता है जब हमारा सीजन चेंज होता है। अभी सर्दियां से गर्मी आ रही है इंडिया में, तो ये एक एलर्जी कफ का पार्ट है जिसमें रनिंग नोज भी रहता है, थोड़ी खांसी भी रहती है, बलगम भी रहती है। कई बार ऐसा होता है कि हम किसी चीज के लिए हमें लाइट सा फीवर भी हो जाता है और साथ में बलगम भी रहती है, रनिंग नोज भी रहता है, तो ये हमारा पोल्यूशन की वजह से भी हो सकता है। कई बार हमें सिर्फ खांसी ही हो रही है, ना हमें फीवर है, ना हमें पेन्स है, तब भी वो हमारा एक सिंपल फ्लू की अंडर आ सकता है। तो हम कब जाने कि ये हमारी जो प्रॉब्लम है ये कोरोना की है। उसके 3 लक्षण होते हैं। सबसे पहले, अगर आपको उस खांसी जो हो रही है वो ड्राई कफ है, उसमें बलगम नहीं निकल रही है, रनिंग नोज नहीं है और फीवर हाई ग्रेड है और साथ में ज्वाइंट पेन्स भी है। हालांकि ज्वाइंट पेन्स को हम बहुत ज्यादा इसमें प्रोमिनेंट फीचर नहीं मानते हैं। ड्राई कफ विद हाई ग्रेड फीवर, हमें सूखी खांसी है और बहुत ज्यादा फीवर है, तो इसका मतलब है कि हमें कोरोना हो सकता है। हुआ नहीं है, वो जांच के बाद पता लगेगा। और अगर बाय चांस वो कोरोना भी होता है और अगर आपकी इम्यूनिटी ठीक है, जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया था, अगर हम आयुर्वेदिक सप्लीमेंट से उनकी हर्ब से अपनी इम्यूनिटी को एनहांस करें तो हमें ये वायरस कुछ नहीं करेगा। अगर हम डेली रूटीन में च्यवनप्राश ले रहे हैं, किसी भी अच्छी कंपनी का बना हुआ, हम अदरक ले रहे हैं, हम गिलोय का सेवन कर रहे हैं, तुलसी का सेवन कर रहे हैं और आप एक रिष्ट पुष्ट हैं, आपकी एज लगभग 50 से नीचे है या 55 से नीचे है और कोई भी डिजीज नहीं है, ना आपको डायबिटीज है, ना आपको ब्लड प्रेशर है, तो 1% भी आपको कोरोना से डरने की जरूरत नहीं है। अभी तक जितने भी केसेस सामने आए हैं उनमें उन लोगों को ज्यादा इफेक्ट कर रहा है जिन लोगों की एज भी ज्यादा है, उनको इम्यूनिटी की प्रॉब्लम है, उनको हेपेटाइटिस हो सकता है, उनको ईएसआर उनका बढ़ा हुआ हो सकता है, किसी भी इम्यूनिटी की वजह से उनको डायबिटीज हो सकती है, उनको कोई पोस्ट ऑपरेटिव की वजह से उनकी इम्यूनिटी कम हो सकती है। इन सब कारणों में हमें डाउट हो सकता है हमें कोरोना प्रॉब्लम करे। तो आइए हम सब मिलकर इसकी पहल के साथ, जैसा कि मैंने पहले भी बताया है आपको, अपने शरीर का ध्यान रखें, अपनी इम्यूनिटी का ध्यान रखें। और हाँ, एक चीज और, हमें इस चीज का भी ध्यान रखना है कि हम बहुत ज्यादा जो पब्लिक प्लेसेस है जहां बहुत भीड़ भाड़ है उनसे बचें। जितना अपने आप को थोड़ा सा आइसोलेट रखें, अपने प्रोफेशन के साथ जुड़ते हुए। अगर आपका प्रोफेशन एक इंडिपेंडेंट वेंचर है जहां अपने घर पे बैठे काम कर सकते हैं तो करिए। एक्सरसाइज करिए, योगा करिए, इसमें कपालभाति, अनुलोम विलोम, भस्त्रिका और भ्रामरी प्राणायाम, इनका कॉम्बिनेशन आप डेली रूटीन में अपनी कैपेसिटी के हिसाब से जरूर करिए। और जितने भी हमारे सुपाइन आसन हैं, प्रोन आसन हैं, सिटिंग स्टैंडिंग पोस्चर है, उनको करिए। सूर्य नमस्कार को साथ में करिए। ये आपकी इम्यूनिटी को एनहांस करने के लिए है। थोड़ा सा टाइम लगाइए अपनी फैमिली के साथ, जो आपने सोशल मीडिया के साथ बहुत टाइम स्पेंड कर लिया है। अब जिस समय आपको मिला है, अगर आप कुछ देर अकेले हैं, अपनी फैमिली के साथ समय बिताइए। थोड़ा सा गार्डनिंग करिए, थोड़ा सा धूप को सीखिए, थोड़ा सा ये जो हमारे वातावरण में पक्षियों की चहचहाहट है इसको सुनने का प्रयत्न करें। इस जो हमारे 5 एलिमेंट्स हैं इनकी अंदर मेडिटेशन के जरिए अपनी ताकत बढ़ाइए। और जिस तरह बाकी सब
हमारे दुनिया से जितने भी और अटैक्स आए वो निकले हैं, ये भी निकल जाएंगे। तो आइए स्वस्थ रहे और आयुर्वेद के साथ, योग के साथ अपने आप को और आगे इम्यूनिटी एनहांस करने की तरफ बढ़ते रहे। इसी के साथ नमस्ते, डॉक्टर नवीन आर्य, आयुर्वेद योगाश्रम।